So welcome back. Welcome to another physics session, term one physics for class nine students. First of all, let me check if I'm live. Just give me a moment. Okay, yes, I guess. Great. I guess, yes, I'm live. So a very good evening to all of you. And this is what we're going to discuss today, vernier caliper. And I know many of you have a lot of problems in vernier caliper. It's not a very easy topic, but trust me, once the session ends, you'll be thoroughly updated with what a vernier caliper is, how does it function and what not, right? So for the learners who are watching this session for the very first time, let me first introduce myself. My name is Kalyan Krishnavasthi and I'm a physics educator at An Academy. As far as my qualifications are concerned, I have done my B.Tech and M.Tech in Electronics and Communication Engineering with my specialization in digital communication, which happens to be a sub-branch, right, of electronics. And I have been teaching physics since 2008. I'm a plus verified educator and I have recorded video lectures for Swayam Prabha, which happens to be a Government of India initiative. And these lectures were telecasted at Doordarshan, right? So these are my credentials, and well, you can make use of my experience. I have been teaching physics since 2008-9, so that roughly adds up to more than 12 years. So I have an idea of what sort of questions are asked in ICSE, ISC boards, what are the basic problem areas that, you know, a learner faces. So yes, in my sessions, I'll be strictly targeting those areas. Okay, for those who are watching the session for the first time, who are new to the platform, these are the two Telegram channels that we are having. The very first is the Unacademy ICSC and ISC channel, and the second one is the physics channel that is managed by me. I would request all of you to be a part of these two channels. Just join these two channels. Once you're joining the channels, you'll be updated with all the upcoming sessions, all the offers that Unacademy is coming up. And precisely for my sessions, for the physics sessions, you have to join this particular channel. Yahan par kya hai beta? मेरे सभी सेशंस का डिटेल तो मिलेगा ही मिलेगा. आप मेरे कम्युनिटी का लिंक भी, यू विल बी गेटिंग द लिंक. एंड डेली आई गिव टू क्वेश्चंस फॉर क्लास 9th एंड टू क्वेश्चंस फॉर क्लास 10th, विच आर ऑब्वियसली पोल सेशंस. तो आप वो पोल सेशंस भी ज्वाइन कर सकते हो, वो पोल सेशंस कर सकते हो, वो पोल के क्वेश्चंस कर सकते हो. दैट विल बी रियली रियली वेरी हेल्पफुल फॉर यू. ठीक है ना? तो देयर इज नो हार्म, यू कैन रादर बी अ पार्ट ऑफ इट. सो yes, and yes, if you're watching this session, please like it, share the video with your friends and ask them to join as well. We'll be having a very interesting session. Chalo, now before I begin with the session, let me introduce you with the special class feature that we have at An Academy. Abhi aap jo class dekh rahe ho beta, that is a YT, that is a YouTube class. Apart from YT classes, we have got special classes and plus classes. So special class mein, first of all, special class is absolutely free. You don't have to pay anything for it, right? You just have to download the Unacademy app. आपको जिस educator का class देखना है, you can search him. If you want to watch my physics class, just type my name, follow me. You'll instantly be connected to it, right? So be a part of it. Special class में, you know, we solve a lot of questions through polls. And yes, obviously all your doubts are cleared because we have a doubt tab as well. आप वहाँ पर question पूछ भी सकते हो, ठीक है ना? If you want to watch the top special classes, link is there in the bio. And yes, these are my upcoming special classes. Hi Saket, how are you? Hi beta, good to see you. So 9th, that is day after tomorrow, I'll be having a special class on the introduction of to measurement of time and simple pendulum. And then there is an orientation session as well for class 9th students. Now this is very important. 14th of April, 7:45 PM. This is the time for the orientation session. I would love to see all of you in that particular session. ठीक है ना? Why? Because we'll be giving you the roadmap. We'll be telling you how, I mean, we'll be teaching a particular subject, what all you have to do to score well and all, right? And then we have got the plus classes as well. Plus classes, these are the unique features. सबसे पहले you get to learn at the comfort of your home, unlimited number of access. Top educators, and this is what I find best. Every fourth session is a doubt clearing session. So you study the topics for the three classes,
and in the fourth class you get all your doubts resolved related to that topic, and these are few additional features, right? This happens to be the pricing page, beta. Agar aap pricing page dekhoge, it's very affordable, and yes, I would love to see a lot of you in the plus classes. आप मेरा कोड यूज कर सकते हो, विच इज कल्याण लाइव. ओके, दिस इज माई कोड. अगर आप ये कोड यूज करोगे तो यू विल बी गेटिंग 10% डिस्काउंट. सो यस, यू कैन यूज दिस कोड. आप क्लियरली यू कैन ऑब्जर्व, जैसे जैसे वी आर मूविंग अप, जैसे जैसे वी आर गोइंग हायर अप, द अमाउंट दैट इज टू बी पेड फॉर द सब्सक्रिप्शन कीप्स ऑन डिक्रीजिंग. ठीक है ना? तो इफ यू आर गोइंग फॉर अ 48 मंथ सब्सक्रिप्शन, तो आपको यू नो यू ओनली हैव टू पे ₹833 पर मंथ, एंड दैट्स वेरी रीजनेबल. एंड ऑन टॉप ऑफ दैट, अगर आप क्लास 9th का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो तो यू विल बी गेटिंग 10th, 11th, 12th फ्री, विच अगेन इज एन एडेड एडवांटेज. ठीक है ना? चलो, सो लेट्स स्टार्ट द सेशन. देखो, सबसे पहले तो if we have to, if you want to understand the measurement of the length, the very first thing that you have to understand is what is length. ठीक है ना? तो to begin with, length is a fundamental quantity. ठीक है ना? Length is a fundamental quantity. The very first thing that you have to remember, that length is a fundamental quantity, and you have 7 fundamental quantities and 2 supplementary quantities. Length, mass, time, temperature, luminous intensity, electric current and amount of substance. These are 7 fundamental quantities, and you have got 2 supplementary quantities as well, which are called angle and solid angle. Abhi hame aaj ke particular lecture mein length ko measure karna hai. We are not going to talk about, you know, units of length, what all you know values we have, what all facilities we have to measure it. मैं एक्चुअली लेंथ को मेजर करने के लिए क्या करूं, ये मेरे को सीखना है. अब किसी भी इंस्ट्रूमेंट की वर्किंग को समझने के लिए एक टर्म समझना बहुत जरूरी है, दैट इज लीस्ट काउंट. ओके, नाउ व्हाट इज लीस्ट काउंट? द स्मॉलेस्ट मेजरमेंट, द स्मॉलेस्ट वैल्यू दैट एनी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कैन मेजर इज कॉल्ड इट्स लीस्ट काउंट. ठीक है ना? अब अगर मैं आपको बोलूं कौन सा इक्विपमेंट, कौन सा एपरेटस कितना एक्यूरेट है, या आप उसके लीस्ट काउंट से बता सकते हो, राइट? एक्यूरेट बोलो या कितना प्रिसाइज है, या आप उसके लीस्ट काउंट से बता सकते हो. भाई अगर लीस्ट काउंट कम है, दैट मींस दैट इंस्ट्रूमेंट इज केपेबल ऑफ टेकिंग वेरी स्मॉल मेजरमेंट्स एज वेल, वेरी द स्मॉलेस्ट ऑफ द मेजरमेंट्स एज वेल, राइट? इफ द लीस्ट काउंट ऑफ एनी पर्टिकुलर यू नो दिस इंस्ट्रूमेंट इज वेरी लो, मैं बोलूंगा कि भाई हाँ, इफ द लीस्ट काउंट इज वेरी लेस, दैट मीन्स इट कैन टेक वेरी स्मॉल रीडिंग्स एज वेल. अभी आप इसको एक रिलेटेबल एग्जाम्पल से समझो. फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास 3 स्टूडेंट हैं, क्लास 8th का स्टूडेंट है, क्लास 10th का स्टूडेंट है, एंड मैं लेट्स सी बीटेक का स्टूडेंट है. ठीक है ना? अभी अगर मैं बीटेक का क्वेश्चन क्लास 8th के स्टूडेंट को दे दूँ सॉल्व करने के लिए, प्योर इंजीनियरिंग का क्वेश्चन, तो अभी आई गेस प्योर इंजीनियरिंग की बात कर रहा हूं मैं, अप्लाइड फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स की बात नहीं कर रहा हूं, प्योर इंजीनियरिंग की बात कर रहा हूं. अगर मैं आपको एक प्योर इंजीनियरिंग का नेटवर्क का क्वेश्चन दे दूं क्लास 8th के स्टूडेंट को, तो क्या वो सॉल्व कर पाएगा? क्या ये उसकी लिमिट में है? नहीं है, नहीं. अच्छा, अगर मैं 12th का क्वेश्चन दूं क्लास 10th के स्टूडेंट को और वो नहीं कर पा रहा है, और वही क्वेश्चन मैं क्लास 8th के स्टूडेंट को दे दूं, बहुत बेसिक सा ओम्स लॉ पे एक क्वेश्चन दे दूं, हम 6th से पढ़ते आ रहे हैं, 12th तक पढ़ते हैं, मान लीजिए मैं ओम्स लॉ का एक क्वेश्चन दे दूं 8th के स्टूडेंट को, दे दूं 10th के स्टूडेंट को, दे दूं, और 10th का स्टूडेंट गलत आंसर निकाले, 8th का स्टूडेंट सही आंसर निकाले, तो पहली चीज जो आपके दिमाग में आएगी वो क्या आएगी? आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. आई एम सेइंग दैट आई हैव गिवन अ क्वेश्चन रिलेटेड टू ओम्स लॉ, व्हिच हैपेंस टू बी you know related to class 12th syllabus, and I give the question to a class 8th student and a class 10th student. Class 10th student is not able to give me the correct answer, while a class 8th student tells me the correct answer with proper solution. What will I presume? Main apne dimag mein kya sochunga? Obviously I'll think, yaar class 8th wala student to bahut intelligent hai, right? Ab mera perception kya bana, class 8th ka student minimum kahan tak solve kar sakta hai? आप लॉजिक समझ रहे हो?
राइट right? कोई भी काम किसी की एबिलिटी के हिसाब से ही दिया जाता है, हर काम हर आदमी नहीं कर सकता। ऐसे ही हर इंस्ट्रूमेंट की भी एक एबिलिटी होती है, वो मिनिमम वैल्यू दैट अ पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट कैन मेजर इज कॉल्ड इट्स लीस्ट काउंट। बात समझ रहे हो आप? राइट अब लीस्ट काउंट जितना कम होगा इंस्ट्रूमेंट उतना ही प्रिसाइज हो जाएगा। तो मैं यहां पर एक चीज लिख सकता हूं, प्रिसिजन इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लीस्ट काउंट। ऑब्वियसली अगर मैं छोटी सी छोटी रीडिंग भी मेजर कर पा रहा हूं तो मैं बोलूंगा माई इंस्ट्रूमेंट इज गिविंग मी वेरी प्रिसाइज वैल्यूज, आई मीन प्रिसाइज वैल्यूज, राइट। सो दिस इज द फंक्शनैलिटी और दिस इज द मोटिव, दिस इज द यूज ऑफ अ लीस्ट काउंट एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन मेजरिंग द लेंथ। कैसे? जरा मैं लेंथ की बात करूं, आपके सामने एक सेंटीमीटर स्केल है, यू कैन क्लियरली सी इट इन योर ऑन योर स्क्रीन। अभी मैं आपको बोलूं, इफ आई आस्क यू टू मेजर 2.3, मैं आपको बोलूं कि सर 2.3 सेंटीमीटर मेरे को मेजर करके दो, तो ठीक है दिस इज 2, 1, 2, 3, आप बोलोगे सर दिस इज 2.3, बिल्कुल ठीक बात है, आई होप सबको दिख भी रहा है, आप आराम से मेजर कर लोगे, राइट। अच्छा, दैट मीन्स एक सेंटीमीटर स्केल पर आप डेसिमल के एक पॉइंट तक मेजर कर सकते हो। यू गेटिंग माई पॉइंट? ऑन अ सेंटीमीटर स्केल यू आर केपेबल ऑफ मेजरिंग अप टू 1 point अप टू डेसिमल। अभी मैं आपको बोलूं कि सर मेरे को 2.32 मेजर करके बताओ, फ्रॉम अ मीटर स्केल आई आस्क यू टू मेजर 2.32, क्या आप इस मीटर स्केल से 2.32 सेंटीमीटर मेजर कर सकते हो? आप बोलोगे सर 2.3 पूछ लो मेरे से मैं बता दूंगा, 2.4 पूछ लो मैं बता दूंगा। सर वो 3 और 4 के बीच में कोई पॉइंट ले लो सर, वहीं पर 2.32 होगा। तो यार पॉइंट ले लो, यू आर नॉट श्योर, राइट। एंड व्हाई आर यू नॉट श्योर? आई मीन ऐसा नहीं है यू डोंट वॉन्ट टू मेजर, बट द इंस्ट्रूमेंट दैट इज प्रोवाइडेड टू यू, दैट इंस्ट्रूमेंट इज नॉट केपेबल ऑफ मेजरिंग अप टू सेकेंड प्लेस अप टू डेसिमल, नहीं मेजर कर सकता वो, डेसिमल के बाद एक प्लेस तक मेजर कर सकता है। बात समझ रहे हो आप? राइट, ठीक है, लॉजिक इज क्लियर। अब लीस्ट काउंट कैसे निकालोगे? अब देखो ये जो मेजर है, ये लेंथ कितना है? ये 1 सेंटीमीटर है, ठीक है ना, ये लेंथ 1 सेंटीमीटर है। आई होप यस समझ रहे हो आप लोग, 1 सेंटीमीटर है। अब इस 1 सेंटीमीटर को मेजर करने के लिए आपने कितना डिविजन्स दिया हुआ है? भाई जस्ट टेक अ स्केल एंड मेजर द नंबर ऑफ वर्टिकल लाइंस, द यू नो द डिविजन्स दैट यू आर हैविंग। 1 सेंटीमीटर के लिए आपके पास 10 डिविजन है, पर 1 सेंटीमीटर यू आर हैविंग 10 डिविजन्स, सो यू कैन मेजर 0.1 सेंटीमीटर। इससे छोटा वैल्यू यू कैन नॉट मेजर। सो वॉट इज द लीस्ट काउंट? राइट, वॉट इज द लीस्ट काउंट? Least count is 0.1 centimeter. This is how we determine the least counts. Okay? You are given a particular length. You have measured the length. You have determined the number of divisions. Kitna division usme aa raha hai. And you have divided the value with the number of divisions. And you get the least count. So, yahan par the least count is 0.1 centimeter. Fine? Fine? अच्छा, एक और मैं आपको ट्रिक बता देता हूं हाउ टू डिटरमाइन द लीस्ट काउंट। अगर मैं आपको बोलूं आई एम गिविंग यू 2-3 वैल्यूज, 5.3, 2.32, 7.861, दीज आर 3 वैल्यूज एंड आई आस्क यू, ये कोई भी 3 इंस्ट्रूमेंट हैं जो ये 3 रीडिंग्स दे रहे हैं, ठीक है ना। दिस इज मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट 1, this is your measuring instrument 2 and this is your measuring instrument 3. abhi iska least count kya hai, logic kya hai, 0.1, point pe point lagao, pehle 0, jaise hi aapko pehla digit dikhe wahan 1 laga do, usse pehle 0, dekho 0 point, pehla digit aapko yahan par dikh raha hai, matlab last digit, agar aap left se chal rahe ho to last digit 1 aur usse pehle 0 lagate chalo, theek hai na, yahan par 0.001, अगर यहां पर 8 होता तो भी आप 1 लगाते। आपको लेफ्ट से राइट मूव करते हुए जो लास्ट डिजिट दिखेगी
डेसिमल के बाद आपको वहां पे वन लगाना है। अब अगर मैं आपसे पूछूं मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट वन, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट टू, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट थ्री, विच ऑफ द थ्री इंस्ट्रूमेंट्स विल गिव यू अ मोर प्रिसाइज वैल्यू, कौन बेटर मेजरमेंट कर रहा है? जस्ट टेल मी, मैंने आपको तीन इंस्ट्रूमेंट दिखाए एंड माई क्वेश्चन इज इन तीनों इंस्ट्रूमेंट में से कौन सा इंस्ट्रूमेंट बेटर मेजरमेंट कर रहा है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट प्रिसाइज मेजर। हाय दीबा, हाउ आर यू? हाय स्वप्निल, हाउ आर यू बेटा? तबन, आई गेस तबन, यस तबन, हाउ आर यू? आई एम सॉरी आई कुड नॉट सी द चैट बॉक्स कमेंट्स, आई वॉज बिजी विद इट। यस ओके, स्वप्निल इज फ्रॉम आईसीएससी क्लास 10, फाइन फाइन, ग्रेट स्वप्निल, वेलकम टू द सेशन। अब मैं क्या कर सकता हूं, मैं लीस्ट काउंट देखकर ये बता सकता हूं कि कौन सा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कितना बेटर वैल्यू मेजर कर सकता है, कितना प्रिसाइज कर सकता है। आप ये खुद ही देख सकते हो, दिस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कैन मेजर अ वैल्यू अप टू थ्री प्लेसेस ऑफ डेसिमल, राइट? दिस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कैन मेजर अ वैल्यू अप टू थ्री प्लेसेस ऑफ डेसिमल, सो दिस इज अ प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट। ठीक, अब प्रॉब्लम क्या आई मीटर स्केल में या सेंटीमीटर स्केल में, प्रॉब्लम क्या आई? प्रॉब्लम ये आई कि आई कुड मेजर ओनली अप टू वन प्लेसेस ऑफ डेसिमल, व्हाट इफ आई एम रिक्वायर्ड टू मेजर अ वैल्यू अप टू टू प्लेसेस, अगर मेरे को दो प्लेसेस तक कोई वैल्यू मेजर करना है, व्हाट शुड आई डू? आई कैन नॉट मेजर दैट लेंथ बाय यूजिंग अ सेंटीमीटर स्केल, सो आई हैव दिस न्यू इंस्ट्रूमेंट टू मेजर इट एंड वी कॉल इट वर्नियर कैलिपर। सबसे पहली चीज जो आपको वर्नियर कैलिपर में ध्यान रखनी है इज इट कैन मेजर अप टू टू प्लेसेस ऑफ डेसिमल। सो एक बहुत बेसिक सा लॉजिक है भाई, अगर वो दो प्लेसेस तक मेजर कर सकता है तो 110% उसका लीस्ट काउंट होना चाहिए 0.01, राइट? इतना थ्योरी से ही आपको क्लियर हो जाना चाहिए। वैसे तो अभी आई विल बी यू नो डिराइविंग इट, आई विल बी टेलिंग यू कैसे ऐसा होगा, बट एज ऑफ नाउ आप ये जानते हो, राइट है? राइट राइट राइट, लॉजिक इज क्लियर ऑल ऑफ यू? आई होप इट इज क्लियर। ठीक, अब वर्नियर कैलिपर काम कैसे करता है, नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे पहली चीज आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अ वर्नियर कैलिपर हैज गॉट टू स्केल्स, ओके? वर्नियर कैलिपर हैज टू स्केल्स, वन ऑफ देम इज कॉल्ड अ मेन स्केल विच इज फिक्स्ड, दिस इज योर मेन स्केल, एंड यू हैव वन मोर विच वी कॉल एज वर्नियर स्केल, ओके? सो वर्नियर कैलिपर हैज टू स्केल्स, अ मेन स्केल एंड अ वर्नियर स्केल, राइट? द मेन स्केल इज ऑलवेज फिक्स्ड and the vernier scale is sliding, okay? It can slide along the main scale. So these are two important things that we have to start with. Vernier caliper में हमारे पास दो scales हैं, पहली है main scale जिसको हम बोलेंगे, दूसरी है vernier scale, ठीक है ना? Main scale divisions, देखो मैं यहीं पर clear कर देता हूँ, main scale divisions, main scale divisions को हम बेटा MSD बोलेंगे, MSD, main scale division, और वर्नियर स्केल डिवीजन, वर्नियर स्केल डिवीजन को हम VSD बोलेंगे, ठीक है ना? अब देखते हैं कि और क्या कंस्ट्रक्शनल इश्यूज हैं, क्या कंस्ट्रक्शनल डिटेल्स हैं एक वर्नियर कैलिपर के। द वेरी फर्स्ट थिंग एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज दैट द डिविजन्स ऑफ द वर्नियर स्केल एंड द मेन स्केल आर नॉट सेम, ओके? वर्नियर स्केल और मेन स्केल के डिवीजन सेम नहीं होते। अब व्हाट डज इट मीन, देखो अगर मैं आपके सामने मेन स्केल बनाऊं, ध्यान से देखेंगे भाई सभी लोग, और मान लो ये जीरो है, फिर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये मैंने आपके सामने मेन स्केल बना दी, दिस इज मेन स्केल, ठीक है ना? जब मैं वर्नियर स्केल बनाऊंगा, जीरो पे जीरो है, अब चलो पहले मैं इसको बना ही देता हूं, मान लो नीचे मैं वर्नियर स्केल बना रहा हूं, तो जीरो से जीरो को मैच करा दिया, लेकिन यहां पर जो ऐसे देखो आप, मेन स्केल में दो डिविजन्स के बीच का जो डिस्टेंस था
और वर्नियर में दो डिविजन्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो कम होगा. वर्नियर में दो डिविजन्स के बीच का डिस्टेंस विल बी लेस देन दी टू डिविजन्स के बीच का डिस्टेंस ऑफ मेन स्केल. ठीक है ना, ऐसा हमेशा नहीं होता बट मोस्टली होता है. ठीक है ना, अब यहां पर भी कंफ्यूजन रहता है. क्लास 9 10th में ऐसा ही होगा, 11th में ऐसा नहीं होगा. जेई में आपको क्वेश्चन मिलेंगे तो वहां पर जरूरी नहीं है ऐसा हो. बट अभी एज ऑफ नाउ यू हैव टू अज्यूम दैट यू नो द डिविजन्स ऑफ द वर्नियर एंड मेन स्केल आर नॉट सेम. एंड एक्चुअली व्हाट हैपेंस, वर्नियर के डिविजन्स छोटे होंगे. ठीक है ना, तो अगर वर्नियर के डिविजन्स छोटे हैं तो ऑब्वियसली आप एक बात बताओ, अगर मैं यहां पर कुछ नंबर ऑफ डिविजन्स ले रहा हूं, मान लो मैंने बोला वर्नियर के 10 डिविजन्स, तो जनरली क्या होगा, वर्नियर के 10 डिविजन्स आपके मेन स्केल के 9 डिविजन्स में आ जाएंगे. मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, वर्नियर के 10 डिविजन्स आपके मेन स्केल के 9 डिविजन्स पे सेट हो जाएंगे. क्यों ऐसा होगा, बिकॉज वर्नियर के डिविजन्स छोटे छोटे हैं और मेन स्केल के डिविजन्स में डिस्टेंस ज्यादा है. तो यार जब वर्नियर के डिविजन्स पास पास हैं और मैं दोनों को एक के ऊपर एक रखूंगा तो ये तो ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा, ये कम डिस्टेंस कवर करेगा. ठीक है ना, फाइन, लॉजिक क्लियर है? ठीक है ना, देखो कभी कभी आप कंफ्यूज हो जाते हो कि सर 10 तो बड़ा है तो वो बड़ा हुआ. नहीं नहीं, बहुत ध्यान से सोचना है इसको. ठीक है ना, अच्छा ये मैंने पॉइंट लिखा हुआ है आपकी बुक से, अभी मैं आपको इसका फंक्शनैलिटी समझाता हूँ जब हम लीस्ट काउंट डिराइव करेंगे. ठीक है, अभी के लिए जस्ट नोट इट डाउन. अच्छा आप इसको सोच भी सकते हो, आप n का कोई वैल्यू रख के देखो. मैं मान लो n का वैल्यू रख दूं 10, तो 10 माइनस 1 इज 9, तो यही लॉजिक आ गया. अगर 10 डिवीजन वर्नियर पे हैं तो मेन पे 9 ही डिविजन्स हुए. अगर मैं n को रख दूं 8 तो यहां पर 7 आ गया, मतलब वर्नियर के 8 डिविजन्स मेन के 7 डिविजन्स आ गए. तो लॉजिक यही है, वर्नियर के डिविजन्स ज्यादा रहेंगे और मेन के उतने डिविजन्स कम रहेंगे सबसीक्वेंटली. लॉजिक क्लियर है ये? आई होप क्लियर है. चलो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया. ओके, अब क्वेश्चन ये आता है कि सर दोनों के डिविजन्स तो अलग अलग हैं. अगर मैं आपको बोलूं, लेट मी चेंज द पेन, मैं आपको बोलूं ये दो मेन स्केल के डिविजन हैं जिनके बीच का डिस्टेंस है एक्स. ओके, दीज आर मेन स्केल डिविजन्स एंड डिस्टेंस बिटवीन टू मेन स्केल डिविजन्स इज एक्स. अभी यहां पर मैं वर्नियर स्केल ले लूं, वर्नियर स्केल डिविजन्स हैं, और मैं आपको बोलूं दैट द डिस्टेंस बिटवीन टू वर्नियर स्केल डिविजन्स इज वाई. बहुत ध्यान से समझेंगे, आई एम अगेन रिपीटिंग, द डिस्टेंस बिटवीन टू मेन स्केल डिविजन्स इज एक्स एंड द डिस्टेंस बिटवीन टू वर्नियर स्केल डिविजन्स इज वाई. अभी मेरा क्वेश्चन है, व्हाट इज द मिनिमम वैल्यू दैट अ वर्नियर कैलिपर कैन मेजर. देखो जो भी मिनिमम वैल्यू वर्नियर मेजर कर सकता है वही उसका लीस्ट काउंट हुआ. आई होप दिस इज क्लियर. वॉट एवर वैल्यू दिस वर्नियर कैन मेजर दैट विल एक्चुअली बी इट्स लीस्ट काउंट, यस और नो. अब सीधे सीधा क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है कि सर मिनिमम वैल्यू क्या मेजर कर पाएगा, तो आपको क्या लग रहा है, देखो x तो नहीं हो सकता, ऑब्वियसली x इज ग्रेटर देन y, तो x कैन नॉट बी द मिनिमम वैल्यू. आई होप ये लॉजिक सबको क्लियर है, x कैन नॉट बी द मिनिमम वैल्यू. दूसरा आपके दिमाग में स्ट्राइक करता है सर y कैन बी द मिनिमम वैल्यू. ठीक है सर y हो सकता है, बट एक चीज आप देखो, अगर यू आर एबल टू मेजर दिस डिस्टेंस, ये डिस्टेंस अगर आप मेजर कर ले गए x माइनस y, अभी x माइनस y से तो छोटा कोई डिस्टेंस हो ही नहीं सकता. देखो मेरे पास दो स्केल्स हैं, अभी आपको समझ में आएगा कि दो स्केल से फायदा क्या हुआ. मेरे पास दो स्केल्स हैं, एक्चुअली हो क्या रहा है, जो स्मॉलेस्ट वैल्यू है, द स्मॉलेस्ट मेजरेबल वैल्यू, दैट इज एक्चुअली द डिफरेंस बिटवीन अ मेन स्केल डिविजन एंड द वर्नियर स्केल डिविजन. x वो वैल्यू नहीं है जो मैं मेजर करूंगा, वो स्मॉलेस्ट वैल्यू नहीं है क्योंकि x तो ऑलरेडी y से बड़ा है, तो x इज आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, x को मुझे लेना ही नहीं है. अब बात करते हैं y, आपके दिमाग में आ सकता है सर y कैन बी द सॉल्यूशन, यस y कैन बी द सॉल्यूशन, बट x माइनस y आई एम हैविंग अ वैल्यू व्हिच इज लेस देन y.
अगर मैं आपको बोलूं सर व्हाट इज द लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर, तो आप क्या बोलोगे? सर लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर इज एक्स माइनस वाई, राइट? और जी क्लियर है? आप क्या बोल रहे हो सर? लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर इज एक्स माइनस वाई. अभी यहां पे अच्छा x है क्या? व्हाट इज x? x इज योर वन मीन स्केल डिवीजन माइनस वन वर्नियर स्केल डिवीजन. यही है, यही लॉजिक है भाई. देखो लीस्ट काउंट का फॉर्मूला इतना ही बन रहा है, वन मेन स्केल डिवीजन माइनस वन वर्नियर स्केल डिवीजन. अब बात करते हैं प्रॉब्लम की. सर फॉर्मूला तो बहुत इजी है, बट आई होप ये समझ में आ रहा है. देखो लीस्ट काउंट वो स्मॉलेस्ट मेजरमेंट है जो कोई इंस्ट्रूमेंट कर सकता है. यहां पर वो स्मॉलेस्ट मेजरमेंट मेरे को x माइनस वाई दिख रहा है. x क्या है? मेन स्केल डिवीजन. y क्या है? वर्नियर स्केल डिवीजन. ठीक, अब एक मेन स्केल डिवीजन से एक वर्नियर स्केल डिवीजन, ये मैंने एक एक डिवीजन लिया है, मतलब दो दो सबसे छोटे पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस लिया है, तो कंफ्यूज नहीं होना है इसमें. ठीक है ना? अब इसको जरा समझते हैं. देखो सबसे पहले मैं एक वर्न यस एक वो मेन स्केल बना लूं. ठीक है ना? ये मान लेता हूं जीरो पॉइंट है. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन सेवनटीन एटीन नाइनटीन ट्वेंटी. सो अगर ये जीरो है तो ये वन सेंटीमीटर हुआ. ठीक है, दिस इज वन सेंटीमीटर, दिस विल बी टू सेंटीमीटर. ठीक, ये मेरी मेन स्केल हो गई. अभी इसी मेन स्केल के नीचे मैं अपनी दूसरी स्केल बनाता हूं. इसी मेन स्केल के नीचे मैंने अपनी वर्नियर स्केल बना ली. अभी जीरो को तो मैंने कंसाइड कर दिया. ठीक है ना, मैंने जीरो को तो कंसाइड कर दिया. जीरो मैच कर रहे हैं, या आपकी कन्वीनियंट के लिए आप यहीं बना लो. जीरो मैच कर रहे हैं, और पेन विजिबिलिटी के लिए हाय हाय कैप्टन हाउ यू ग्रेट कॉन्ग्रेट्स यू हैव मेड इट टू टेन. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन. आप आपको समझाने के लिए आप जस्ट यूज अ डिफरेंट पेन. वन टू ICSE term 1 I have already started. An academy पर we have started. आप special classes देख सकते हो वहां पर. Captain, you can watch the special classes. No issues on that. Right? Special classes हैं वहां पर. We have already started. तो I would love to have you on those classes. ठीक है, चलो. अब प्रॉब्लम क्या आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि वर्नियर स्केल जो है इसका कोई कैलिब्रेशन नहीं होता. ठीक, अब यहां पे प्रॉब्लम आ गई. ये तो अभी क्लियर नहीं है यार कैप्टन, इट्स नॉट क्लियर. यू नेवर नो, कुछ भी हो सकता है. ओके, कुछ भी हो सकता है. ठीक है, सो यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड विद एवरी, यू हैव टू बी रेडी विद एवरी पॉसिबल सिचुएशन. तो भाई मैंने ये क्लियरली आप देख रहे हो, यहाँ पे 10 डिविजन्स हैं, यहाँ पे 9 डिविजन्स हैं. तो हम लिख भी देते हैं 10 डिविजन्स इन मेन स्केल इज इक्वल टू 9 डिविजन्स सॉरी 10 डिविजन्स इन वर्नियर स्केल इज इक्वल टू 9 डिविजन्स इन मेन स्केल. ओके, ठीक है ना? वर्नियर के 10 डिविजन्स उसके 9 डिविजन्स पे आ रहे हैं. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, यहां पर एक और बना लो 10. ठीक है ना भाई? क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि वर्नियर के डिविजन्स छोटे छोटे हैं. अच्छा एक चीज और, दिस इज नॉट अ हार्ड एंड फास्ट रूल. ऐसा कहीं किसी किताब में नहीं लिखा है कि ऐसा ही होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लिखा है. ये चेंज भी हो सकता है. हो सकता है वो आपसे बोल दे 50 वर्नियर स्केल डिविजन्स आर इक्विवेलेंट टू 40 मेन स्केल डिविजन्स, कुछ भी दे सकता है. ठीक है ना? बट जनरली आपको ये 10 और 9 वाला लॉजिक मिलता है, इसीलिए आई हैव रिटन दिस. ठीक है ना? तो इसमें भी कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए. तो मैं क्या कर रहा हूं भाई,
ऐसा करते हैं ना, ये 10 और 9 वाला प्रॉब्लम ही हटा देते हैं. आई मीन वाई टू कंसिडर 10 एंड 9, लेट्स जनरलाइज इट. कर सकते हैं, बिल्कुल जनरलाइज कर सकते हैं. तो हम क्या कर रहे हैं, वापस से आइए, हमने मेन स्केल पे x डिविजन्स लिए हुए हैं. देखो तो हम क्या लिख दें, हम लिख दें x डिविजन्स ऑफ मेन स्केल, या x डिविजन्स ऑफ मेन स्केल दे आर इक्विवेलेंट टू y डिविजन्स इन वर्नियर स्केल. ओके, x divisions in main scale are equivalent to y divisions in vernier scale. अभी problem क्या आ रही है, मैं ये सब कर क्यों रहा हूं, मैं कर इसलिए रहा हूं because scale of vernier is unknown. मुझे नहीं मालूम कि vernier का एक division कितना है, but मेरे को ये मालूम है कि vernier के जो y divisions हैं those are equal to the x divisions of main scale. तो वर्नियर का एक डिवीजन, वन डिवीजन ऑफ वर्नियर इज इक्वल टू एक्स बाय वाई मेन स्केल डिविजन्स. हो गया यूनिटरी मेथड, लॉजिक समझ रहे हो. वाई डिविजन्स वर्नियर के, एक्स डिविजन्स मेन स्केल के थे, तो वन डिवीजन ऑफ वर्नियर इज एक्स बाय वाई डिविजन्स ऑफ एमएसटी. अब मेरा लीस्ट काउंट का फॉर्मूला क्या था, वापस आओ, 1 MSD माइनस 1 VSD. तो लीस्ट काउंट में 1 MSD को मैं MSD लिखा रहने देता हूं, 1 MSD को मैं MSD लिखता हूं, और LSD की जगह, VSD की जगह, वर्नियर स्केल डिवीजन, इसकी जगह क्या लिख सकता हूं, X बाई वाई MSD लिख सकता हूं. लॉजिक इज क्लियर राइट. सो अभी यहां से व्हाट आई विल गेट, इफ आई टेक MSD कॉमन, I'll be getting 1 minus x by y. So what is the least count of a vernier caliper? The least count of a vernier caliper is MSD 1 minus x upon y. तो अपने को ये formula याद रखना है. देखो आपकी book में जो formula लिखा है, it's very good. मैं भी लिख देता हूँ for your convenience. LC is value of 1 MSD. ये theoretical formula है. हम क्वेश्चंस वैसे ही करेंगे जैसा मैंने आपको बताया अभी. टोटल नंबर ऑफ डिविजन्स ऑन वर्नियर, ठीक है, ये है लीस्ट काउंट का बेसिक फॉर्मूला. दिस इज द बेसिक फॉर्मूला फॉर लीस्ट काउंट. बट अपने को क्या करना है, अपने को तो क्या यूज करना है, लेट मी चेंज द इंक, अपने को यूज करना है लीस्ट काउंट इज MSD 1 माइनस x अपॉन y करना है. लॉजिक, अब इस फॉर्मूले से क्या मैं वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट निकाल सकता हूं, कैन आई फाइंड द लीस्ट काउंट ऑफ अ वर्नियर कैलिपर यूजिंग दिस फॉर्मूला. x कितने थे वर्नियर कैलिपर में, मेन स्केल डिविजन्स, y कितने थे वर्नियर वाले डिविजन्स, ठीक, देखो y वर्नियर के डिविजन्स, तो 1 माइनस y की वैल्यू, वर्नियर के 10 डिविजन्स, मेन स्केल के 9 डिविजन, एंड व्हाट इज MSD, व्हाट इज द मेन स्केल डिविजन, वर्नियर का तो मुझे मालूम है, वर्नियर के मेन स्केल, वर्नियर की जो मेन स्केल है वो कौन सी है, वर्नियर की मेन स्केल तो मीटर स्केल है ना भाई, तो यहां तो मुझे मालूम है लीस्ट काउंट 0.1 है. कैसे निकाला मैंने भाई, 1 डिवाइडेड बाय 10, एक छोटा खाना 1 सेंटीमीटर को मैंने 10 पार्ट में डिवाइड किया है, तो मैंने इसका लीस्ट काउंट 0.1 सेंटीमीटर लगा दिया. तो देखा जाए तो यहां पर मैं मेन स्केल का लीस्ट काउंट लगा रहा हूं, ठीक है, लॉजिक इज क्लियर आई होप. अब इसको सॉल्व करते हैं, 0.1 into 0.1, दिस विल गिव यू 0.01. तो भाई यही तो लीस्ट काउंट था वर्नियर कैलिपर का, समझ गए आप लोग लॉजिक कैसे आए हम यहां पर. आप देख रहे हो फॉर्मूला बिल्कुल सॉलिड है, आपके सारे आंसर्स मैच करेंगे. ओके, ट्रस्ट मी, सारे आंसर्स मैच करेंगे. हम
स्पेशल क्लासेस में और प्लस क्लासेस में न्यूमेरिकल्स इन्हीं इसी फॉर्मूले से करने वाले हैं, ठीक है। आपकी बुक में भी जो फॉर्मूला दिया दैट इज ऑल्सो ओके, बट वील बी काइंड ऑफ, अभी हम उससे भी क्वेश्चन करते हैं, आपका कोई डाउट नहीं रह जाएगा, टेंशन मत लो, कोई डाउट नहीं रह जाएगा। चलो शैल वी डू फ्यू क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन करते हैं सो दैट यू नो आपका थोड़ा सा लॉजिक क्लियर हो। देर इज एन इंस्ट्रूमेंट विच इज हैविंग 25 डिविजन्स, ओके, ऑन वर्नियर स्केल। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम राइटिंग द क्वेश्चन, देर इज द इंस्ट्रूमेंट विच इज हैविंग 25 डिविजन्स ऑन द वर्नियर स्केल विच which has have length of 24 divisions on main scale. समझ गए लॉजिक आप? ठीक, फाइन। वन सेंटीमीटर ऑन मेन स्केल is divided into 20 equal parts. 20 equal parts. You have to find the least count. Okay? You have to find the least count. I'm giving you 2 minutes. Just try it. And agar ho jata hai to well and good. Nahi hota hai to I'll be telling you, no issues. Just try it once. All of you. Very easy, very very easy. देखो हम वो फॉर्मूला नहीं यूज करेंगे जो आपकी बुक में लिखा हुआ है, मैंने आपको पहले ही बताया, हम अपना फॉर्मूला, बेसिक फॉर्मूला जो मैंने आपको अभी बताया उससे करेंगे, ठीक है। अपने को कोई कंफ्यूजन नहीं चाहिए, तो आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। मैंने अभी आपको लीस्ट काउंट का फॉर्मूला बताया, MSD 1 माइनस एक्स अपॉन वाई, ठीक। इस क्वेश्चन के साथ ही साथ आपको फॉर्मूला भी याद आ जाएगा। एक्स क्या था? एक्स थे आपके मेन स्केल पे डिवीजन, मेन स्केल पे जितने डिविजन्स थे, यहां पर एक्स कितना है? 24 डिविजन्स ऑन मेन स्केल, तो एक्स इज 24। वाई था वर्नियर स्केल डिविजन्स, ओके, सो यहां पे वर्नियर स्केल पर कितने डिविजन्स हैं? 25 डिविजन्स हैं, तो y is 25. MSD क्या था? वर्नियर का जो मेन स्केल है उसका लीस्ट काउंट, ध्यान रखेंगे। अब यहां पर आपको बोल दिया है कि वर्नियर का जो मेन स्केल है उसके 1 सेंटीमीटर में 20 डिविजन्स हैं, तो MSD का वैल्यू कितना हो गया? 1 सेंटीमीटर डिवाइडेड बाई 20। लॉजिक इज क्लियर? कुछ नहीं याद करना अपने को, कुछ भी नहीं याद करना, ठीक है ना। सीधा सा लॉजिक है, 1/20 हो गया मेन स्केल पर। देखो हमने अभी जो वर्नियर देखा था इसके मेन स्केल पर 10 डिविजन्स थे, 1 सेंटीमीटर पे 10 डिविजन्स थे, बट ऐसा कोई जरूरी तो नहीं है। इन्होंने क्वेश्चन में बोल दिया कि इन्होंने जो वर्नियर स्केल यूज किया उसके 1 सेंटीमीटर में 20 डिविजन्स है, तो यहां पर मैंने 1/20 लिख दिया। 1 माइनस वॉट इज एक्स? एक्स इज 24। वॉट इज वाई? इट इज 25, राइट। लॉजिक इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? अच्छा, 24 डिवाइडेड बाय 25, दिस इज 1/20, 1 माइनस 0.96, ओके, 1 माइनस 0.96, दिस विल गिव यू 1/20 इंटू 0.04 एंड दिस विल बी 0.002 सेंटीमीटर। अब देखो दिस इज द फर्स्ट सॉल्व न्यूमेरिकल ऑफ सेलेना, उन्होंने दूसरी तरीके से किया है, हमने दूसरी तरीके से किया है। मैंने आपको वही मेथड बताया है जो सबसे यूजर फ्रेंडली है। आप अगर देखोगे क्वेश्चन, उन्होंने कुछ और मेथड किया है, हमने कुछ और मेथड किया है, हम हमेशा ये फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है ना। क्वेश्चंस आपके इससे ही बनने हैं भाई, क्वेश्चंस आपके इस फॉर्मूले से ही बनने हैं, सो देयर इज नो पॉइंट यू नो रनिंग अराउंड डिफरेंट फॉर्मूलास फॉर डिफरेंट क्वेश्चंस। नहीं, अपने को एक ही फॉर्मूला पढ़ना है और उसी से सारे क्वेश्चंस करने हैं। दिस शुड बी द लॉजिक, ओके। आई होप
ऑल ऑफ यू समझ में आ रहा है क्वेश्चन? यस, एक और करते हैं, लेट्स डू वन मोर क्वेश्चन एंड सी कैसे जाता है. चलो लेट्स डू वन मोर क्वेश्चन. द क्वेश्चन सेज इन अ वर्नियर 10 डिविजन्स आर देयर. ओके, नो प्रॉब्लम. एंड दे आर इक्वल टू 9 डिविजन्स ऑफ मेन स्केल. ये क्वेश्चन में दिया है 9 डिविजन्स ऑफ मेन स्केल. ठीक है सर, नो प्रॉब्लम. इफ द मेन स्केल इज कैलिब्रेटेड इन mm, व्हाट इज द लीस्ट काउंट. क्वेश्चन में दिया हुआ है मेन स्केल इज कैलिब्रेटेड इन mm. ओके, एंड दे आर आस्किंग यू व्हाट इज द लीस्ट काउंट. ठीक, तो अब आप आंसर mm में चाहो तो mm में निकाल सकते हो, सेंटीमीटर में चाहो तो सेंटीमीटर में निकाल सकते हो. लॉजिक इज स्टिल द सेम. वील बी यूजिंग दिस फॉर्मूला, लीस्ट काउंट इज MSD 1 माइनस एक्स अपॉन वाई. एक्स आर द नंबर ऑफ डिविजन्स इन द वर्नियर, सॉरी एक्स आर द नंबर ऑफ डिविजन्स इन द मेन स्केल एंड वाई आर द नंबर ऑफ डिविजन्स इन द वर्नियर. अब MSD क्वेश्चन में आपको ऑलरेडी दिया है, अगर आप ध्यान से देखोगे दैट मेन स्केल इज कैलिब्रेटेड इन mm, तो आपकी मेन स्केल इज कैलिब्रेटेड इन mm. ठीक है ना, तो MSD 1 माइनस 0.9, दिस विल बी MSD इंटू 0.1. अब आपको मालूम है mm में कैलिब्रेटेड है तो MSD कितना होना चाहिए. इट्स वेरी इजी, 0.1 सेंटीमीटर, राइट. लॉजिक वही नॉर्मल वर्नियर की बात कर रहा है, तो 0.1 × 0.1 दिस विल बी 0.01 सेंटीमीटर. आई होप ये लॉजिक समझ में आ रहा है. कैलिब्रेटेड इन mm मतलब ये यही वर्नियर है आपका. लॉजिक क्लियर है? यस. चलो, सो दिस इज हाउ वील बी डूइंग क्वेश्चंस ऑन दिस एंड होपफुली आपको समझ में आया होगा, राइट. यस. अच्छा, एंड नाउ द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पार्ट इज व्हाट आर द यूजेस. आई मीन हम इसको कहां यूज कर सकते हैं. सो लेट मी जस्ट टेल यू. अभी नेक्स्ट सेशन में आई विल बी प्लानिंग वन मोर सेशन जहां पर हम एरर्स देखेंगे, व्हाट आर द डिफरेंट एरर्स दैट वी हैव. ओके, बट बिफोर दैट लेट अस चेक द यूजेस, यूजेस ऑफ वर्नियर. अभी वर्नियर के यूजेस देखने के लिए जरा उसके डायग्राम पे जाते हैं. ओके, दिस इज द डायग्राम. ठीक, अब लेट मी यूज अ डिफरेंट कलर्ड पेन. दीज आर कॉल्ड आउटसाइड जॉज, आई मीन ए बी, इनको हम बोलते हैं आउटसाइड जॉज. ओके, दीज आर कॉल्ड इनसाइड जॉज. तो आउटसाइड जॉ से मैं क्या कर सकता हूं, आई कैन मेजर लेंथ, ब्रेथ, डायमीटर, डायमीटर ऑफ अ स्फीयर, या एक्सटर्नल डायमीटर. अब देखो, अगर डायमीटर निकालना आता है तो रेडियस तो हो ही गया, एक्सटर्नल डायमीटर ऑफ हॉलो सिलेंडर. ठीक है ना, ये चीजें हैं जो मैं निकाल सकता हूं थ्रू द आउटसाइड जॉ. ठीक, अभी इनसाइड जॉ से क्या करते हैं, आप खुद ही देख रहे हो इनसाइड जॉ पे जो आपके जॉज हैं वो ऐसे हैं. तो अगर जॉज ऐसे हैं तो 100% ये क्या कर सकता है, ये इंटरनल डायमीटर मेजर करेगा. इट विल मेजर द इंटरनल डायमीटर, राइट.
Yes, logic is clear. Fine. मेन स्केल ऑब्वियसली लेंथ मेजर करेगी, ठीक है ना. वर्नियर ऑब्वियसली ये भी लेंथ मेजर करेगी. मेन स्केल 0.1 सेंटीमीटर तक मेजर कर लेगी, वर्नियर स्केल 0.01 सेंटीमीटर तक मेजर कर लेगी, ठीक है ना. ये स्ट्रिप क्या मेजर करती है, दिस इज यूज टू मेजर द डेप्थ ऑफ वेसल. सो ये वो चीजें हैं, ये वो सब पार्ट्स हैं वर्नियर के जो हमारे पास हैं, एंड दैट वी कैन यूज एज पर अवर रिक्वायरमेंट्स. राइट, आई होप द लॉजिक इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू. इज इट? यस. तो हमें वर्नियर का यूज समझ में आ गया, हमें वर्नियर से रिलेटेड उसका लीस्ट काउंट निकालना आ गया. मैंने लीस्ट काउंट का फॉर्मूला आपको कन्वेंशनल फॉर्मूला, ओके चलो कन्वेंशनल फॉर्मूला भी लिख लो आप. ओके, कन्वेंशनल फॉर्मूला है आपका लीस्ट काउंट इज इक्वल टू वैल्यू ऑफ वन मेन स्केल डिवीजन डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ डिविजन्स इन वर्नियर, या ऑन लिखना चाहिए ऑन वर्नियर, ठीक है ना. राइट, सो दीज आर दी, दिस इज दी कन्वेंशनल फॉर्मूला, बट हम अपने सेशंस में, इन ऑल माई सेशंस आई विल बी यूजिंग दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला. राइट, चलो. Now, let me tell all my learners about the batches that we are having at an academy. We are having few new batches. The very first is a champions batch, okay? This is a champions batch. This is for class 10. The batch has already started on 6th of April. Achha, is particular batch mein hum term 2 se related content kar rahe hain. Toh, jo bhi class 10 ke students hain and they want to revise term 2, they are most welcome. This is the batch for them. And then for class 10th, we have got one more batch, that is Gladiators. This batch has also started. This is for term 1. The Gladiators batch is for term 1. Again, aapke champions or gladiators, dono hi all subject batches hain. Okay? All subject batches. All subject batches ka matlab hua, aapko sabhi subjects padhaye jayenge isme. And for, ek aur batch aapko bata tu, Guardians batch. And the best part is all the batches that I'm talking about, be it champions, be it gladiators or be it guardians. This guardians batch is for class 9 students. I mean, this is for you guys who are watching this session. This is the batch for you. We're calling it guardians, and the batch has already started. Kal se start hua hai, so you have not lost much as in terms of the content. Again, this batch is again for English, okay, strictly in English. और ये तीनों ही बैचेस में मनीषा मैम वुड बी टेकिंग मैथ्स, आई वुड बी टेकिंग फिजिक्स, हिना मैम वुड बी टेकिंग मैथ्स, आई वुड बी टेकिंग फिजिक्स, मनीषा मैम वुड बी टेकिंग केमिस्ट्री, एंड बायो वुड बी टेकन बाय वानी मैम. राइट, वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, इफ यू आर अ क्लास 9th लर्नर एंड यू आर सब्सक्राइबिंग एट अन अकेडमी एंड यू आर टेकिंग क्लास 9th सब्सक्रिप्शन, राइट, सो इफ यू आर टेकिंग क्लास 9th सब्सक्रिप्शन, you'll be getting the subscription from 10th to 12th absolutely free. So this is an added advantage, right? And yes, an Emerge test series is also going on. You can be a part of it. It is for class 9, it is for date 9 to 12th April. The tests are at 5 p.m. onwards. You can enroll in these particular tests. If you want to enroll in any of the batches, you can use my code, which is Kalyan Life, okay? This is my code. You can use this code and you can avail 10% discount. If you are using my code, you'll be, given a 10% discount. So that is a very good thing. I would love to see all of you to be a part of the plus batches. And yes, I was telling you about this scholarship. You can win, 100% scholarship by participating in this Emerge test. The timings are there.
you know, you can enroll in it. The link is there in the description box, and it's absolutely free. You don't have to pay for it, right? And then that is what I was talking about, the community feature that we have. An Academy ke plus subscribers ke liye, we are having community features. Community features mein kya hai? Even if you have downloaded the An Academy app, you'll be automatic, and you have followed me. आपको अपने फेवरेट एजुकेटर को फॉलो करना है अन अकेडमी प्लेटफॉर्म पर. जैसे ही आप उन्हें फॉलो करते हो, आप ऑटोमेटिकली उनके कम्युनिटी में ऐड हो जाते हो, ठीक है ना. अभी कम्युनिटी से क्या फायदा है? फर्स्ट ऑफ ऑल, यू विल नेवर मिस एन अपडेट फ्रॉम योर फेवरेट एजुकेटर. ओके, एवरी टाइम देर इज एन अपडेट, यू विल बी अपडेटेड विद इट, राइट. सेकेंडली, ऑल द सेशन नोट्स एंड प्रैक्टिस सेशंस, दे आर देयर, एंड यू कैन यू नो शेयर योर फीडबैक्स डायरेक्टली विद द एजुकेटर. सो दिस इज द बेस्ट पार्ट. Fine, chalo. And then like I have been mentioning for quite some time now, bugs bounty. In case in any of the sessions you find anything derogatory or inappropriate and you're the first one to report, you can claim your prize. Okay, so this again is an offer for you. So this is all from my side. I hope you have liked the lecture. In case yes, please subscribe us on YouTube, click the bell icon so that you are updated with all the upcoming sessions. That is all from my side. Catch you.